गाइस, ये प्यारा सा पौधा जो भी आप देख रहे हैं इसे सफ़ेद मखमल या वाइट वेलवेट प्लांट बोलते हैं। ये पौधा देखने में बहुत ही प्यारा लगता है। इसके पत्तों पे जाली की तरह कुछ कुछ आकार बने होते हैं। इस पौधे की देखभाल करना बहुत ही इजी होता है। इसे धूप पसंद होती है, लेकिन कड़कती धूप जो कि दोपहर की धूप होती है उससे तो खासकर बचा के रखना होता है। इसे इनडायरेक्ट धूप पसंद होती है। इसे कड़कती ठंड से भी बचा कर रखना होता है, जैसे 0 डिग्री से कम के टेम्परेचर पे। ये पौधा जहाँ भी लगा होता है वहाँ के आसपास के एनवायरनमेंट को ये प्योरीफाई करता है और अपने आसपास एक पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट करता है। और ये देखने में इतना प्यारा लगता है कि इसे कटिंग करके सजाकर आराम से रख सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल सुपर अपना को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।